आप जानते हैं उंगलियां चटखाने से आवाज क्यों आती है? ज्यादातर लोग समझते हैं कि ये हड्डियों के टकराने का आवाज है, लेकिन हकीकत कुछ और है। हमारी उंगलियों के जोड़ में एक खास माया होता है जिसके अंदर गैस भरी होती है। जब हम उंगली को अचानक खींचते हैं तो इस माया में मौजूद गैस का बबल अचानक टूट जाता है और यही चटख की आवाज बनती है। साइंस के मुताबिक आमतौर पर उंगलियों को चटखाने से फौरन नुकसान नहीं होता, लेकिन बार बार और जबरदस्ती करने से जोड़ कमजोर हो सकते हैं। साइंस फैक्ट्स पसंद है तो फसी इन्फो को सब्सक्राइब करें।